दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि चलती ट्रेन में अगर ट्रेन के ड्राइवर को पेशाब लग जाता है तो ट्रेन के ड्राइवर करते क्या हैं? तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लाइक करिए और प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए। ट्रेन के इंजन में कोई भी वॉशरूम नहीं होता है और वॉशरूम नहीं होने के कारण ट्रेन के ड्राइवरों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ट्रेन के इंजन में वॉशरूम नहीं होने के कारण लोको पायलट हल्का होने के लिए क्या करते हैं? देखिए, अगर चलती ट्रेन में ट्रेन के ड्राइवरों को पेशाब